नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। BHEL त्रिची की तरफ से ITI के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जिसके बारे में आज हम जानेंगे। तो इस वैकेंसी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन और कैसे अप्लाई करना है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। आप वहाँ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और साथ में ही आप खुद अप्लाई कर सकते हैं। आज हम देखेंगे कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स इसमें लगना है फॉर्म भरते समय, और एज लिमिट क्या है, एग्ज़ाम पैटर्न क्या है, आदि सभी महत्वपूर्ण बातों को हम देख लेते हैं ताकि फ्यूचर में फिर भटकना ना पड़े। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ट्रेड देख लेते हैं कौन कौन सा मांगा गया है। वेल्डर, फिटर और मशीनिस्ट। वेल्डर की पोस्ट है 26, फिटर की सबसे ज़्यादा 38 है और मशीनिस्ट की है 7। ध्यान देने वाली बात यह है कि यह जो प्रोजेक्ट है परमानेंट वैकेंसी नहीं है। GHAV प्रोजेक्ट जब तक चलेगा तब तक आपको रखेंगे। जनरली आपके लिए फिक्स टाइम कर दिया है 36 महीना या फिर 3 वर्ष। एज लिमिट 32 वर्ष दी गई है। और क्वालिफ़िकेशन देख लेते हैं। 10वीं के साथ में ITI और अप्रेंटिस रिक्वायरमेंट है। और जो ज़रूरी है 60% दोनों में होना चाहिए, ITI में भी और अप्रेंटिस में भी। SC ST कैटेगरी को जो है छूट दी गई है, 55% मांगा गया है ITI में और अप्रेंटिस में। अब देख लेते हैं कैटेगरी वाइज कितनी कितनी वैकेंसी निकाली गई है। तो UR की 39 है, OBC की 19 है, SC की 13 है और ST की कोई वैकेंसी नहीं है। टोटल वैकेंसी 71 है। और ये PWD के बारे में भी दिया है, जैसे विजन वाला है, हियर्ड है, और ये लोकोमोटर या फिर लेप्रोसिकर्ड, ड्वार्फिज्म, एसिड अटैक बैक्टीरियम, तीनों की PWD की एक एक पोस्ट निकाली गई है। अब देख लेते हैं एज लिमिट में कितनी कितनी छूट दी गई है। 5 वर्ष SC की कैटेगरी के लिए है, 3 वर्ष OBC को छूट है, और जो डिसेबिलिटी वाले हैं जनरल कैटेगरी वाले उनको 10 वर्ष दिया है। 13 साल है OBC नॉन क्रीमिलियर PWD। 15 वर्ष SC कैटेगरी वाले PWD को छूट दी गई है। और अब देख लेते हैं बेस्ट अप्रेंटिस। जो टॉपर रहते हैं अप्रेंटिस वाले, जिनको गोल्ड मेडलिस्ट या फिर सिल्वर मेडलिस्ट, उनको कोई भी जो है एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं है, वो सीधे स्किल टेस्ट के लिए बुलाए जाएंगे। अब यहाँ पे जैसे कि सैलरी के बारे में दिया गया है कि 34,300 रुपये पर मंथ आपको मिलेगा। और इसके अलावा मेडिकल फिटनेस, मेडिकल बेनिफिट, जॉइनिंग TA, हाउसिंग, HRA बोलते हैं जिसको, और लीव बेनिफिट, ये सब फ़ायदे आपको मिलेंगे। और स्पेशल इंसेंटिव, कैंटीन फैसिलिटी मिलेगी। अब देखते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर देख लेते हैं। तो भेल की और सेल की दोनों की सिलेक्शन प्रोसीजर सेम रहती है। सबसे पहला होता है रिटन टेस्ट, उसके बाद में होता है स्किल टेस्ट। रिटन टेस्ट में तो इस यहाँ पर भी जो है सिलेबस बिल्कुल भी नहीं दिया गया है, और ना ही स्किल टेस्ट के बारे में दिया गया है कि इसमें क्या पूछा जाएंगे। तो जनरली जो है स्किल टेस्ट में सेल में तो जॉब नहीं बनवाते हैं, इंटरव्यू लेते हैं। तो भेल में भी जो है शायद इंटरव्यू ही लिया जाएगा और रिटन टेस्ट होगा। तो रिटन टेस्ट की यदि बात करें तो जैसे सेल में
मैथ्स आती है, रीजनिंग आती है, जीके और इंग्लिश भी आती है, और प्लस में अपनी रहती है थ्योरी। तो सेल और भेल दोनों का सिलेबस सेम ही रहता है और कोई माइनस मार्किंग नहीं रहती है। और यदि बात करें इंटरव्यू के लिए, तो इंटरव्यू में 1:3 का रेशो रखा जाता है, या फिर 3 गुना लड़के जो है बुलाए जाते हैं इंटरव्यू के लिए। और इंटरव्यू तो वैसे नॉर्मली होता है, मेन आपके रिटर्न के अंक रहते हैं। अब आगे देख लेते हैं कैसे अप्लाई करना है और क्या क्या चीज़ लगना है, ये सब आज अभी देख लेते हैं। तो फोटोग्राफ जेपीजी फॉर्मेट में आपको स्कैन करके जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना है। 500 KB से उसका साइज़ अधिक नहीं होना चाहिए। सिग्नेचर अपलोड करना है, 250 KB से भी अधिक नहीं होना चाहिए। कास्ट सर्टिफिकेट, NTC, NAC और 10वीं की मार्कशीट। इसके अलावा एक्स सर्विसमैन हैं या फिर जम्मू कश्मीर में रहने वाले लोग हैं और जो PWD हैं, उनको ये सब जो है सर्टिफिकेट अपलोड करने की ज़रूरत पड़ेगी। अब फीस की बात करते हैं, तो OBC और जनरल कैटेगरी वालों को 200 रुपये लगेगा। PWD और SC कैटेगरी को फ्री रखा गया है, और साथ में एक्स सर्विसमैन की भी जो है नहीं लगेगी। अब रही बात पेमेंट कैसे करना है, तो ऑनलाइन आप कर सकते हैं नेट बैंकिंग के थ्रू। यदि वैसा नहीं करते हैं, ऑफलाइन करते हैं, तो फिर आपको चालान पटाना पड़ेगा। वो जी, ये इसका अकाउंट नंबर दिया है और कोड नंबर दिया है। ये सब ऑफलाइन वालों के लिए है कि कैसे वो अपनी पेमेंट करेंगे। और काम की बात देख लेते हैं। जो व्यक्ति गवर्नमेंट जॉब में है या फिर सेमी गवर्नमेंट में है या फिर पब्लिक सेक्टर में है, तो NOC की इसमें डिमांड रखी गई है। NOC देना पड़ेगा इंटरव्यू के समय में आपको। अब देख लेते हैं इसकी थोड़ी सी डिटेल। इम्पोर्टेंट डेट 20 तारीख इसकी लास्ट डेट है। 29/11/2018 से चालू हो गया है और लास्ट डेट दी गई है डॉक्यूमेंट अपलोड एंड पेमेंट ऑफ फीस 22/12/2018 तक जो है पेमेंट कर सकते हैं और डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर सकते हैं। रिटन टेस्ट की डेट 20/1/2019 दी गई है, जो कि अब आगे पता चलेगा इस 20 तारीख को होगा या नहीं होगा। तो दोस्तों, तैयारी जारी रखिए, वैकेंसी निकलती जा रही हैं, बस आपकी तैयारी की ज़रूरत है। और फार्म ज़रूर भरिए, एग्ज़ाम में बैठिए ज़रूर। जब तक आप बैठेंगे नहीं, आपको पता नहीं चलेगा कैसे समय बचाना है, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, कहाँ हमारी कमजोरी है और कैसे समय आप बचाएंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।